الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت الرسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين مجد الحسن والحسين مولانا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين بل فرقانه الحميد وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وعليها ملائكة غلاظ شداد صلوات محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد سورة تحريم کی یہ آیت کریمہ اس کا سلسلہ مسلسل چل رہا ہے اعلان پروردگار یہی ہو رہا ہے کہ اے صاحبان ایمان اپنے نفس کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچاؤ وقودہ الناس والحجارہ کہ جسے لوگوں اور پتھروں کے ذریعے سے تیار کیا گیا ہے اور اس پر وہ ملائکہ معین کیے گئے ہیں کہ جو شدید ہیں علیہا ملائکتن غلاظ شداد بہت سخت مزاج اور سخت ترین ملائکہ کو ان پر مقرر کیا گیا ہے تو یہ ملائکہ کا تقرر خطاب صاحبان ایمان سے آگ سے بچنے کی کوشش کا حکم اور یہی نہیں کہ صرف اپنے ذات کو بچا لیا جائے بلکہ اپنے اہل و عیال کو بھی بچایا جائے اس حوالے سے آپ نے گفتگو بہت ساری گفتگو سماعت فرمائی کہ آخر خطاب صاحبان ایمان سے صرف کیوں ہے کیونکہ نجات کی ضمانت ایمان ہے اگر ایمان نہیں ہے تو وہ براہ راست جہنم میں جانے والا ہے اس کے لیے نہ کوئی حکم ہے نہ کوئی لاز ہے نہ کوئی دستور ہے نہ کوئی شریعہ ہے جو اللہ پر بلیو نہیں کرتا جو پیغمبر پر بلیو نہیں کرتا یا پیغمبر پر جو کچھ نازل ہوا ہے اس پر یقین نہیں رکھتا ائمہ اطہار پر نہیں مانتا تو اس کے لیے نہ کوئی دستور ہے نہ کوئی شریعت ہے نہ کوئی لاز ہے نہ کوئی حکم ہے اس کا راستہ سیدھا سیدھا سا کلیئر ہے لیکن مسئلہ یہی ہوتا ہے ہمارے یہاں عموماً یہ بات کہی جاتی ہے کہ صاحب ڈانٹ بھی اسی کو پڑتی ہے جو کام کرتا ہے باتیں بھی اسی کو سننی پڑتی ہیں کہ جو کچھ کرتا ہے ایک شخص کچھ نہیں کرتا کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ لوگ اس پر تنقید کر رہے ہوں کہ یہ کچھ نہیں کرتا لیکن جو کرتا ہے تنقید بھی اسی پہ کی جاتی ہے تو یہ ایک عمومی گفتگو ہے کہ جو انسان جب کچھ کرتا ہے تو اسی پر احکامات نافذ آتے ہیں اسی کے بارے میں باتیں کی جاتی ہیں اسی طریقے سے ایک بچہ اسکول نہیں جاتا تو اسکول کے قوانین اس پر لاگو نہیں ہوتے کیونکہ وہ اسکول ہی نہیں جاتا لیکن ادھر اس بچے نے اسکول میں داخلہ لیا ایڈمیشن لیا تو ایڈمیشن لینے کے بعد ہی اب شرائط شروع ہو جائیں گی تم آئے ہو تو سب سے پہلے یاد رکھنا کہ یہاں اسکول کا لا یہ ہے کہ آپ کے مینرز اچھے ہونے چاہیے اگر آپ بیڈ بیہیو کرو گے تو آپ کو نکال دیا جائے گا آپ کو یہ چیزیں پڑھنی پڑیں گی ٹیچرز کی رسپیکٹ کرنی پڑے گی یہ کرنا بابا جب تک گھر میں بیٹھے تھے تب تک کچھ بھی نہیں تھا ادھر اسکول میں پڑھنے کے لیے آئے سوچا تھا کہ اچھے بن جائیں گے اور یہاں قانون شروع ہو گیا یعنی جو بچہ جب تک کہیں ایسے فالتو بیٹھا رہے اس کے لیے کچھ نہیں ہے ادھر آپ نے کچھ کرنے کی کوشش کی فوراً دستور قانون شریعت لاز
एकामात, उसूल, फुरू, सारी चीजें सब नाफिज हो गई। वो इंसान के जो कलमे तौहीद पढ़ करके और कलमे रिसालत की गवाही दे करके दायरे इस्लाम में नहीं दाखिल हुआ था, वो बरे जिम्मा था, क्योंकि वो साहिब ईमान नहीं है। जाहिरी तौर पर वो बरी जिम्मा वो भी नहीं, उसे दावत भी दी जा रही है, उसके लिए भी ये कहा जा रहा है कि लोगों अपने अक्ल को इस्तेमाल करो, अगर तुमने अपने माबूदे हकीकी को नहीं पहचाना तो तुम्हारी जबीने कहीं और झुक जाएंगी। इसीलिए क्या कहा गया, या अय्युहन नासु बुदु रब्बुकुमुल लजी खलकुकुम वल्लजीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, ऐ लोगो उस रब की इबादत करो जिसने तुम्हें खल्क किया है और उन्हें भी खल्क किया है जो तुमसे पहले थे, शायद इसी तरह से तुम मुत्तकी बन जाओ, यानी तुम्हारी फितरत तुम्हें झुकने पर मजबूर करेगी, लेकिन अगर तुमने रब हकीकी को पहचान लिया तो सजदा करने वाले बनोगे उस माबूद हकीकी के, और अगर नहीं पहचान सके तो तुम्हारी फितरत कहीं ना कहीं तुम्हें झुका देगी। अब ये तुम्हारी बदबख्ती होगी कि तुम रहमान को छोड़ के शैतान की इबादत करने लगो, रहमान को तर करके शैतान की इबादत करने लगो। सूरह यासीन अभी आपने समाज फरमाई, शब जुमा भी है, इस्तेजाबत दुआ की शब है, दुआ मुस्तजाब होती है इस शब में। और दूसरी एक बात और भी है कि इस शब में मुहिब्बान इमाम के आमाल इमाम के सामने पेश किए जाते हैं, इमाम देखते हैं तो खुश होते हैं कि हमारे चाहने वालों के आमाल होने भी ऐसे चाहिए, जो हम जैसों की पैरवी करेगा उसके आमाल अच्छे होने चाहिए, लेकिन अगर नहीं होते तो आप क्या समझते हैं, इमाम खुश होते हैं नहीं खुश होते हैं? ये हमारे चाहने वाले हैं, इनके आमाल ऐसे तो नहीं है जैसे हमारे चाहने वालों के होने चाहिए, तो अफसुर्दगी इमाम पर तारी होती है, गम तारी होता है कि हमारे चाहने वालों के आमाल ये है, ऐसे नहीं होने चाहिए। तो अज़ीज़ाने मोहतरम, अल्लाह क्या कहता है, सूरह यासीन अभी आपने समाअत फरमाई है, अलम आहद इलैकुम या बनी आदम अल्लाह तअबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुउम मुबीन अने बुदूनी हाजा सिरातु मुस्तकीम لقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون। ऐ औलाद आदम, क्या तुम्हें याद है कि जो तुमने अल्लाह से अहद पैमान किया है, या भूल गए? अलम आहद इलैकुम या बनी आदम अल्लाह ताबुदु शैतान, क्या अहद पैमान इलाही था तुम्हारे साथ कि तुम शैतान की इबादत नहीं करोगे? मैं सिर्फ लफ्ज़ी तर्जुमा कर रहा हूं बजाय इबादत की तशरीह करने के, ला तअबुदु शैतान, शैतान की इबादत नहीं करना। क्यों? रीजन अल्लाह ने बताया, इन्नहु लकुम अदुउम मुबीन, वो तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है, हिडन एनिमी नहीं है, ओपन एनिमी है। चैलेंज किया उसने कि आपको जहन्नम मिले जाएगा, वो सिरात मुस्तकीम पर बैठ करके जो खुला हुआ दुश्मन है, क्या हम उसे पहचानते हैं? सिरात मुस्तकीम पर बैठा हुआ है, कह रहा है अगर तू अल्लाह वाला है तो मैं तुझे बहकाऊंगा, लेकिन अगर तू अल्लाह वाला नहीं है तो तू पहले से बहका हुआ है, बहकाने की क्या जरूरत है? सिरात मुस्तकीम पर बैठने का मतलब ही यह है कि वो उन्हें बहकाना चाहता है कि जो साहिब ईमान है। इसीलिए अल्लाह मोमिनीन से कह रहा है कि देखो, तुम यकीन करते हो, अदल को मानते हो, नबूवत को मानते हो, इमामत को मानते हो, कयामत को मानते हो, दस्तूर को मानते हो, शरीयत को मानते हो, सब पर यकीन रखते हो, तुम्हारा अकीदा पुख्ता है, अकीदे में शको शुबा नहीं है, इसीलिए तो तुमसे बराह रास्त खिताब कर रहा हूं ये कह के, ऐ साहिबान ईमान। वरना अल्लाह सबसे बातें भी नहीं करता, बराहे रास्त अल्लाह सबसे कलाम नहीं करता। बहुत सारी ऐसी आयतें कुरान मजीद में भरी पड़ी हुई हैं कि जहां अल्लाह ये जुमला कहता है, कुल, मेरे हबीब इनसे कह दो, ये बराहे रास्त बात किए जाने के काबिल भी नहीं है। तो जहां अल्लाह जिन्हें समझता है कि ये अहल नहीं है, मां जो पैगंबर के पास इधर उधर की बातें लेकर के आते हैं,
तो वहां अल्लाह कहलवा देता है, मेरे हबीब तुम इनको समझा दो, मैं इनसे बात नहीं करना चाहता। ये मैं अपनी आसान जबान में कह रहा हूं ताकि बच्चों की समझ में आ जाए कि अल्लाह हर एक को बात का अहल भी नहीं समझता कि उससे बराह रास खिताब किया जाए, लेकिन साहिबान ईमान को इस अहल समझता है, इसीलिए बराह रास्त कह रहा है या अय्युहल्लदीना आमनु, ऐ साहिबान ईमान तुम सुनो बराह रास्त, तुमसे यह कहा जा रहा है कि तुम अपने आप को भी आग से बचाओ और अपने अहलोयाल को भी आग से बचाओ। क्यों? इसलिए कि सिराते मुस्तकीम पर तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन बैठा हुआ है। अगर तुम होशियार नहीं रहोगे, अपनी हिफाजत नहीं करोगे, तो यह तुम्हारा दुश्मन तुम्हें जहन्नम की तरफ ले जाएगा, क्योंकि यह कहकर गया है मैं तेरी सिरात पर बैठूंगा और तेरे बंदों को बहकाऊंगा। मगर अजीजा ने मोहतरम, ये इतना बड़ा दुश्मन इंसानियत भी जानता है कि कुछ ज़वाते मुकद्दसा ऐसी हैं कि जो नहीं बहकेंगी, इसीलिए कहा तेरे कुछ खास बंदे ऐसे होंगे जो नहीं बहकेंगे। तो अब यहां कहने का मौका मिल सकता है इंसान को कि देखो, अगर चाहते हो कि तुम अजाब से बचे रहो उस नार की, तो तुम्हारी जिम्मेदारी यह है कि उनके दामन से मुतमस्सिक हो जाओ कि जिन्हें शैतान कभी बहका नहीं सकता। सर्वाद मोहम्मद वाले मोहम्मद। लेकिन सूरह यासीन की आयत करीमा क्या है? बात यही पे खत्म नहीं हुई थी ना, अलम आहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन अने बुदूनी हाजा सिरातु मुस्तकीम, मेरी इबादत करना यही सीधा रास्ता है। लकद अदल्ला मिनकुम जिबिल्लन कसीरा, ये क्या हो गया? ये इंसान अपना शऊर रखने वाला इंसान है, ये इंसान फहमो इदराक वाला इंसान है, ये इंसान वो है कि जिसे अल्लाह ने सबसे बेहतर मखलूक करार दी है, उसी के बारे में अल्लाह कह रहा है, खालिक कह रहा है, क्रिएटर कह रहा है, बनाने वाला कह रहा है, अपने शोर और फिक्र देने वाला कह रहा है। लकद अदल्ला मिनकुम जिबिल्लन कसीरा, तुम्हारी अक्सरियत जो है वो गुमराह हो गई। अफलम तकुनू ताकिलून, क्या तुम इतनी भी अक्ल नहीं रखते? क्या तुम्हारी समझ में इतना भी नहीं आता? ये हैरत तो इस्तेजाब है जो अल्लाह की तरफ से सूरह यासीन की आयत करीमा में है कि हमने तुम्हें अक्ल दिया था, हमने तुम्हें फिक्र दी थी, हमने तुम्हें फहमो इदराक दिया था, हमने तुम्हें शऊर अता किया था, हमने तुम्हें सबसे अफजल बनाया था, मगर तुम इतने नाकारा निकले कि मेरे बताने के बावजूद भी कि सिराते मुस्तकीम क्या है, उस पर दुश्मन बैठा हुआ है, खुला हुआ दुश्मन है, तुम उसकी इबादत करने लगे और तुम्हारी अक्सरियत गुमराह हो गई है। तुम्हारे पास अक्ल नहीं है? क्या तुम नहीं समझ सकते? तुम दुश्मन की पैरवी करने लगे हो, और जो खुदा को छोड़ करके दुश्मन की पैरवी करने लगे कहां जाएगा वो? क्या वो आग से महफूज रह सकता है? क्या वो आग से बच सकता है? इसीलिए मैंने कहा था कि यहां भी खिताब अल्लाह साहिबान ईमान से इसीलिए कह रहा है क्योंकि साहिबान ईमान ही के साथ में दुश्मनी की जा रही है, मोमिनीन ही के लिए, जो मोमिन की तारीफ ही है जो सिरात मुस्तकीम पे चल रहा हो, अल्लाह की वहदानियत पर यकीन रखने वाला हो, नबी की नबूवत पर यकीन रखने वाला हो, हर उस शय पर यकीन रखने वाला हो कि जो नबी पर नाजिल हुई। लेकिन यकीन के बाद अमल की वो मंजिल है कि अगर इंसान प्रैक्टिकल लाइफ में थ्योरीज को न ले आए तो अक्सर सिर्फ थ्योरीज याद करके जहन से निकल जाती है, ये इंसानी मिजाज है। इसीलिए थ्योरी पढ़ाने के बाद प्रैक्टिकल कराया जाता है ताकि तुम फिजिकल तौर पर सेटिस्फाई हो जाओ कि हां इस थ्योरी का रिजल्ट यही निकलता है, और अगर कहीं कोई कमी ज्यादा हो जाए तो उसे भी मुअल्लिम बैलेंस कराता है, टीचर देखता है, नजर रखता है, समझाता है, देखो ये लिक्विड ज्यादा नहीं होने पाए वरना ब्लास्ट हो जाएगा, ट्यूब फट जाएगी, जल जाओगे, ये एहतियात क्यों है? थ्योरी पढ़ा दी गई थी, बात खत्म हो गई थी, अब हम यहां जाओ जाके लेबोरेटरी में जो करना है कर लो, मरोगे तुम जियोगे तुम। मगर टीचर वहां रह करके क्यों नजर रखता है? जानता है कि थ्योरी के बाद भी गलती का इम्कान है, अगर जरा भी अप डाउन हो गया तो नुकसान हो सकता है। यही तो बार बार अल्लाह हमें अपनी जिंदगी में समझा रहा है, यही अल्लाह हमें बार बार अपनी जिंदगी में बता रहा है, देखो बेखबर ना हो जाना, अक्ल हमने दी ही तुम्हें इसलिए है ताकि तुम हमेशा होशियार रखो, और अक्लमंद की तारीफ भी यही है कि जिसे कोई धोखा ना दे सके। व
वरना अगर कोई धोखा दे गया आपको तो आप अकलमंद किस चीज के, आप आकिल कहां के हैं? वरना आप अपने आप को आकिल समझते रहिए, हर दूसरा आकर के आपको धोखा देता रहेगा, भाई दीन ये नहीं है, शरीयत ये है, शरीयत ये नहीं है, मजहब ये है, मजहब ये नहीं है, कानून ये है, कानून ये नहीं है, लॉ ये है, हर दूसरा आकर के दूसरे दिन एक नया सबक आपको पढ़ाता रहेगा, तो आपकी अक्ल कहां गई? लेकिन जहां आपका यकीन है, यकीन कैसे हासिल होगा, किस बुनियाद पर आप यकीन हासिल कर सकते हैं? मैं अक्सर बच्चों से अपने सवाल करता हूं, जिन्हें पढ़ाता हूं, सबसे पहली चीज यह है वजूद खुदा। बड़ों बड़ों के पास वजूद खुदा की दलील नहीं है, और ना तो किसी से पूछ लिए यही कहेंगे कि रसूलुल्लाह ने कहा कि अल्लाह एक है इसलिए मानते हैं अल्लाह एक, जबकि रसूलुल्लाह के कहने से अल्लाह एक नहीं माना जाता, अपनी अक्ल से भी मानने की जरूरत है। रसूलुल्लाह ने यकीनन कहा कि अल्लाह एक है इसीलिए एक मानते हैं, कुरान ने भी यही है कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाह एक है, बल्कि अहद है। जब तक अक्ल इंसानी में कोई दलील मुस्तहकम नहीं पाई जाती तब तक यकीन नहीं होता, लाख कोई कहता रहे। कुफारे मक्का से पैगंबर ने क्या कहा था, तुम मेरी सदाकत पर यकीन रखते हो, मुझे सच्चा मानते हो? सबने कहा था हां यकीनन इब्ने अब्दुल्ला हम आपको सच्चा मानते हैं, यकीन रखते हैं। कहा अगर हम इस पहाड़ी अबू कुबैस से ये कहेंगे पीछे से लश्कर आ रहा है तुम यकीन कर लोगे? कहा आपने कभी झूठी नहीं बोला, मान लेंगे। लेकिन जब पैगंबर ने कहा कुलु ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु, क्या सबने मान लिया? लश्कर के आने का यकीन है वो मान लेंगे। अल्लाह की वहदानियत का ऐलान नबी कर रहा है, नहीं माना। क्यों? क्योंकि जिन 365 खुदाओं की वो परस्तिश कर रहे थे वो जहन से नहीं निकले थे, इसलिए वहदानियत समझ में नहीं आई, और जिनके जहनों से ये खुदा गिर गए थे उनके जहनों तक वहदानियत पहुंच गई थी, क्योंकि उन्होंने दलील तलाश कर ली थी, उन्होंने प्रूफ तलाश कर लिया था कि अल्लाह है तो किस तरह से एक है। पहला मसला होता है वजूद खुदा का, दूसरा मसला है वहदानियत खुदा का, और फिर उसके बाद उसके सिफात व कमालात है, जो उसकी जात है वही उसकी सिफत है। हम कितनी चीजें जानते हैं? तकबीर अल्लाह अकबर, नारा तकबीर अल्लाह अकबर, नारा रिसालत या रसूल अल्लाह, नारा रिसालत या रसूल अल्लाह, नारा हैदरी या अली मोहम्मद। परवरदिगार के लिए बहुत खुश मौजू है, अल्लाह की मारिफत के लिए सबसे पहला मसला है उसके वजूद का, कि अल्लाह की जरूरत भी है या नहीं है। हमारे यहां इस वक्त जो स्कूलों में थ्योरी चल रही है वो बिग बैंग थ्योरी है, कि जहां हर चीज है, हर चीज बस धमाके से वजूद में आ गई, और इस दुनिया को वजूद में आने के बाद फिर आज तक कोई चीज धमाके से वजूद में नहीं आई, धमाके से चीजें डिस्ट्रॉय हुई हैं, क्रिएट नहीं हुई हैं। ये अजीब फलसफा है। उसके बाद से आप जितने धमाके देख लें, अभी यहां यूरोपियन कंट्रीज में बाहर इस रिसर्च भी की जा रही थी बिग बैंग थ्योरी पर, प्रैक्टिकल उसे करने की कोशिश की जा रही थी, वो अनसक्सेस हो गए बेचारे, नहीं कामयाब हो सके, खौफ ये पैदा हुआ कि कहीं ज्यादा नुकसान ना हो जाए। साबित ये करना चाहते थे कि दुनिया इस तरह से आलम वजूद में आई है, मगर खतरा ये पैदा हो गया कि कहीं नुकसान ना हो जाए। तो थ्योरी हमारी लाइफ में, हमारी इस एजुकेशन में, तो हम इस दुनिया में हासिल कर रहे हैं तरक्की के लिए, उसमें हमारी थ्योरी कुछ और है। अब अगर हमारी थ्योरी हमें जो पढ़ाई जा रही वो कुछ और है, तो हमें खुदा कहां से समझ में आएगा? कौन है वो खुदा? नजर नहीं आ सकता। कौन है वो खुदा? जिस्म नहीं रखता। कौन है वो खुदा? सब कुछ देखता है, सब कुछ सुनता है, समी भी है, बसीर भी है, अलीम भी है, हकीम भी है, कादिर भी है, सब कुछ है, मकान नहीं रखता, जिस्म नहीं रखता, महदूद नहीं है, मड़ी नहीं है, दिखाई नहीं देता। परवरदिगारा बारगाह रिसालत में अगर आप खुद सवाल करेंगे वो कौन है, हम महसूस नहीं कर सकते। महसूस का मतलब यही है कि हवा से खमसा के जरिए से हम उसे नहीं समझ सकते,
हवा से हमसा क्या है, आंखों से देख नहीं सकते, कानों से सुन नहीं सकते, हाथों से मस करके नहीं महसूस कर सकते, जबान से जायके के जरिए से नहीं मालूम कर सकते, टेस्ट के जरिए से, ये सारी वो चीजें हैं कि जिनके जरिए से हम उसको नहीं पहचान सकते। तो उसके पहचानने का जरिया क्या है, कौन सी वो कुव्वत और सलाहियत है जो हमें बताए कि अल्लाह है। खुद अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन अलैहिस्सलाम का ये इरशाद है, गिरामी एक तरफ टोटल ये रूल है, कुल्लिया है कि वो देखा नहीं जा सकता। अमीरुल मोमिनीन ने इरशाद फरमाया, मैंने उसे देखा है, मैं बगैर देखे किसी की इबादत नहीं करता। तो हमारे और आप जैसे इंसानों ने सवाल किया, ये कैसे मुमकिन है, एक तरफ आप कहते हैं वो देखा नहीं जा सकता, खुद ही आपका पहला खुतबा वहदानियत परवरदिगार पर जो अमीरुल मोमिनीन का नहजुल बलागा में पहला खुतबा आया है, मौलाना इरशाद फरमाते हैं फिक्र करने वालों की परवाज भी वहां तक नहीं पहुंच सकती। तो अगर हमारे जितने भी फिक्र है जहन में, हम जितना सोच सकते हैं, हमारी अप्रोच नहीं है वहां तक कि हम उसे पहचान सकें। वहां देखने की बात तो नहीं है, फिर किस तरीके से देख सकते हैं। तो इमाम ने इरशाद फरमाया, देखो इस गलत फहमी में ना रहना, मैंने इन आंखों से देखा है, मैंने कल्ब की आंखों से देखा है, अब ये दिल की आंख कैसी होती है कि इससे देखा जाता है, दिल की आंख कैसी होती है। छठे इमाम की खिदमत में एक शख्स आया, कहने लगा ये बताइए वजूद खुदा के बारे में आपके पास दलील क्या है। अब दिल की आंख मैं आपको बताना चाहता हूं, जो हमारे खुद पर्सनल एहसास होते हैं, जो हमारी पर्सनल फीलिंग्स होती हैं। वजूद खुदा के बारे में आने वाला सवाल कर रहा है कि अल्लाह है, इसका प्रूफ आपके पास क्या है। इमाम ने सवाल किया, क्या कभी तूने दरिया का सफर किया है, सी में कभी तूने ट्रेवल किया है, कहां किया है, क्या कभी तुम्हारी बोट को, तुम्हारी कश्ती को, तुम्हारे शिप को कोई ट्रबल हुई है, ऐसा हुआ हो कि वो ब्रेक हुई हो और डूबने वाली हो, कहां ऐसा हुआ, का क्या तुम्हारा दिल ये नहीं कहता था कि अभी भी इन हालत में भी तुम्हें कोई बचा सकता है, का फीलिंग तो थी। हम उस वक्त भी ये समझते थे जब चारों तरफ से मायूस हो गए थे, नाउम्मीद हो गए थे, जानते थे कि हमें कोई हेल्प नहीं कर सकता, फिर भी इंटरनल एक फीलिंग हो रही थी कि अभी भी कोई ऐसी ताकत है कि जो हमें बचा सकती है, ये वो दिल की आंख है कि जो उसे दिखलाती है मगर हम देख नहीं पाते। ये हमारी वो पर्सनल फीलिंग्स है जो हमें उस खालिक की तरफ तवज्जो दिलाती है, और इसीलिए उमूमन उकला ये मिसाल देते हैं और ये दलीलें भी दी गई हैं कि आसार के जरिए से मासूर को पता चलता है। अगर आप कहीं से स्मोक देखेंगे तो ये खुद ब खुद आपको यकीन होगा कि फायर है, बगैर फायर के स्मोक नहीं हो सकती। इसी तरीके से आपके पैरों के अगर निशान कहीं पड़े हुए हैं तो इसका मतलब यह है कि इस तरफ से कोई ह्यूमन गुजरा है, ये आसार है, अलामात है। मासूम से जब सवाल किया गया कि उसे कैसे पहचाना जाए, तो मासूम इरशाद फरमाते हैं कि क्रिएटर को उसके क्रिएशन के जरिए से पहचानो। अल्लाह को पहचानने के लिए, खालिक को जानने के लिए उन चीजों पर नजर डालो कि जो उसने क्रिएट की, जो उसने बनाई और सजाई है, उस तक पहुंचने का जरिया यही चीजें हैं, और जब तुम्हारी अक्ल इनके जरिए से उस तक पहुंच जाए तो यकीन हासिल करने के बाद कभी शक पैदा नहीं होगा। हम कितने ऐसे अफराद हैं कि जो हमने उसकी क्रिएशन पर नजर डाली हो, अब कितनी की चीजें उसने क्रिएट की है, हम सब सारी चीजों को छोड़ करके सिर्फ अमीरुल मोमिनीन के जुमले के मुताबिक आपको मुतवज्जे करना चाहते हैं। मौलाना मुत्तकियान ने इरशाद फरमाया, मन अरिफा नफ्सुहु फकद अरिफा रब्ब, जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। हम बताते खुद कितना अपने बारे में जानते हैं, हम कौन हैं, क्या हैं, हमें कैसे खल किया गया है, हमें कैसे क्रिएट किया गया है, हमारे इस जिस्म के अंदर अल्लाह ने जो पूरी कायनात यानी पूरा यूनिवर्स जो जमा कर दिया है वो किस तरीके से किया है, कभी हमने तवज्जो की अपने ऊपर, अपनी क्रिएशन के ऊपर। यानी ऐसा वो मुसव्विर है जो बगैर किसी पेपर और बोर्ड के तस्वीरें क्रिएट करता है।
ایک قطرہ نجس کے ذریعے سے جو اتنے عقل مند انسان کو وجود میں لے آئے. کبھی ہم نے اس پہ غور کیا ہے؟ لاکھ میڈیکل سائنس کوشش کر ڈالے, حیات کے چاہے جتنے دستور اور پیمانے بنا ڈالے, لیکن اگر اس نے لکھ دیا کہ وقت موت آ گیا ہے, اب کوئی زندگی دے کے دکھلائے, اور اگر وہ بھیجنا چاہتا ہے تو میڈیکل سائنس کے مطابق جہاں ولادت نہیں ہو سکتی, جناب زکریہ کی تاریخ, جناب ابراہیم کی تاریخ, دیگر انبیاء کی تاریخ ہے, کہ خود انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ممکن ہے ہمارے یہاں کسی بچے کا وجود میں آنا, کا بھیجنے والا بھیجنا چاہے گا, کریئٹر اگر کریئٹ کرنا چاہے گا تو کوئی روکنے والا نہیں ہے. اور کریئٹ کر کے بھیج کر کے اللہ نے بتا دیا, کیا ابھی بھی تم نہیں پہچانے کہ کون ہے بنانے والا؟ یہ حادثاتی طور پر کائنات وجود میں نہیں آئی ہے, ہم نے اسے مزین کیا ہے, ہم نے اسے سجایا ہے, اور جب ہم نے اسے سجایا ہے, مزین کیا ہے, بنایا ہے, تو ہم نے اسے حیات عطا کی ہے. حیات پانی برسا کر کے ہم نے زمین کو زندگی عطا کی ہے, اور اس کے ذریعے سے ہم نے انسانوں کے لیے ان کی تمام تر ضروریات کو مہیا کیا ہے. ہم اپنی پوری زندگی گزارتے رہتے ہیں عیش و عشرت کے ساتھ میں, ہر چیز بڑے آرام سے کھا لیتے ہیں, مگر کبھی بھی یہ غور نہیں کرتے, سوچتے ہی نہیں, موقع ہی نہیں ملتا, فرصت ہو تو سوچیں گے. کسی کمزور و ناتما کو کسی سخت کے سینے سے چیر کے باہر نکالنا, یہ اسی قادر مطلق کا کام ہے. ورنہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کمزور سخت کے نیچے دب کر مر تو گیا ہے, وجود کبھی نہیں پایا, لیکن ایک فارمر, ایک کسان, ایک بیج کو جب اندر ڈال دیتا ہے سب سے سخت زمین کے اندر سے بھی, اس بیج کو وجود جب عطا کیا جاتا ہے, اس کی کھوپلیں, اس کی پلکیں, آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس میں نزاکت کتنی ہوتی ہے.